stretching, can't be less. Hurry, hurry, past H, out the door and down the street. Then softly, quickly, take your seat. Good morning, school has begun. Good morning, it is fun. Pencil and crayons, scissors and glues, eraser and paper, reading books too. Good morning, school has begun. Good morning, it is fun. ओ फ्रेंड्स, आप लोग कैसा है? अभी मेरा खेलने का टाइम है। चलो अभी मैं खेलने जाती हूँ। तो मैं आपको मेरा टॉय दिखाऊंगी और खेलूंगी भी। तो चलो पूरा वीडियो देखेंगे तो समझ जाएंगे। ठीक है, चलो अभी वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, तो मैं आज आपको मेरा टॉय दिखाने वाला हूँ। ये आपका नहीं है, ये मेरा है। ठीक है, चलो अभी मेरा टॉय दिखाते हैं। फर्स्ट है ये बड़ा सा रेड भालू। तो इसका तो आईज से ठोक क्या यार, कैसा है? तो ये दो आईज है, इसका नोज है, कितना बड़ा नोज है। तो इसका दो हैंड्स है, इसका दो लेग्स है। ओके, और इसका बाल है, कितना बड़ा है सोचो आप। तो ये मेरा बहुत ज़्यादा फेवरेट है। मैं आपको क्या बताऊँ, इतना ज़्यादा है ना, मैं आपको बोल भी नहीं सकता। ठीक है, तो अभी ऐसा रखते थे हम लोग। अब मैं दिखाने मेरा स्पाइसी एक्स टेडी। ये बहुत शैतान करता है, कभी कभी शैतान भी कर लेता है। मैं इसको समझाती हूँ, शैतान मत कर, ये कर लेता। इसका दो हैंड है, इसका दो हैंड है, दो लेग है, एक पॉप का, कितना सुंदर ब्यूटीफुल है। इसका दो नोज, इसका दो आईज है, एक नोज है। ओके, और इसका दो ईयर्स भी है। ओके, तो ये भी मैं खेलती हूँ। इसका शरीर देखो कितना येलो है, तो इससे मैं खेलती हूँ और इसको भी मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है। अभी मैं आपको दिखाने वाला हूँ मेरा टी शर्ट है। ये ना मेरा टी शर्ट है और इसका एक पिंक कलर का हैट है और एक बॉल है। ओके, ये एक जिंगल बेल की तरह हैट है और इसका मुझे बहुत ही पसंद है। ओके, तो मैं भी निकलने वाला हूँ नेक्स्ट टॉय। तो ये रहा मेरा सबसे पसंदीदा टॉय और इससे मैं तो बहुत ज़्यादा खेलता हूँ, बहुत ही खेलता हूँ। तो इसका एक नोज है मतलब, और इसको मुझे बहुत पसंद है यार। ये देखो, इसका एक ना रेड कलर के टी शर्ट है और इसको मैं पहनने लगा। ठीक है, तो ये मुझे इतना ज़्यादा पसंद है बोलूँ। तो ये भी तो ये इसका भी कोरोना वैक्सीन या तो ये बहुत रो रहा था और वैसे ऐसे करता तो रोना इसे बंद कर दो। ओके, ठीक है, तो ये मुझे रख देता। तो अभी ये सो गया होगा तो मैं रख देता हूँ। और ये रहा सबसे क्यूट सा प्यारा सा छोटा मोटू सा है। तो ये मम्मी का है, मुझे दे दिया बचपन से। ठीक है, इसका दो आईज है, नोज है, टू हैंड्स है और टू लेग्स है और 2 ईयर्स है। तो इसमें मुझे बहुत पसंद है और ये बहुत सॉफ्ट भी है। ठीक है, तो मुझे बहुत पसंद है। तो मैं इसे खेलती हूँ रोज़ क्लास ख़त्म होने वाली, ऑनलाइन क्लास ख़त्म होने के लिए मैं इसे खेलती हूँ सब कुछ। तो आप मैं सबसे क्यूट सा एक पप्पी दिखाती हूँ। ओके, इसका एक दो बहुत बड़ा सेक्स का बहुत बड़ा नोस है, देख बेल भी है, देखो आवाज देता है, देखा। तो इसका कलर भी कितना सुंदर है, ब्यूटीफुल है। तो इसका कलर है ब्राउन और इसका पैर का कलर है वाइट। ओके, तो ये मुझे बहुत ही पसंद है और इसका एक पूंछ भी है। और ये रहा मेरा सबसे अच्छी एक फ्रेंड। ये बहुत ही क्यूट है, इसका हेयर बैंड भी क्यूट है और ये बहुत शॉर्ट भी है। ये
मेरा बर्थडे गिफ्ट है जो मुझे पापा मम्मी ने दिया था। तो क्यूट भी है, ठीक है। तो इसका ड्रेस का कलर है स्काई ब्लू एंड वाइट। इसका शूज़ का कलर है स्काई ब्लू। तो मैंने चुना था रेड, तो और मेरे पापा ने स्काई ब्लू, क्योंकि मुझे रेड इतना अच्छा नहीं लगता, मुझे स्काई बहुत ही पसंद, क्योंकि स्काई ब्लू तो सिंगल बनता है, ठीक है, इसलिए मुझे स्काई ब्लू मिला, ठीक है। ये बहुत बड़ा ऐसा मुँह रख देता है। रुको रुको, अभी भी कुछ बाकी है। तो ये रहा मेरा भाई मंकी, इसका नाम है मेरा भाई और इसका नाम है मेरा मंकी। तो मुझे इस दोनों को मतलब इस दोनों को छाना मेरा नीनी था, तो इस दोनों को मैं लेकर सोती हूँ। ओके, तो ये मेरा बचपन का टॉय है। मेरे छोटी जब थी ना, ऐसे मतलब जो इसकी जगह छोटी थी जब, तब मैं इसके साथ खेलती थी। और ये मेरा एक बैग पे था, मेरी मम्मी ने निकाल कर दिया, मैं आगे इसके साथ रहती थी। जो भी ये मम्मी ने निकाल दिया तो मेरा ये भी हो गया, तो मैं इसके बाद में मैं इसके साथ में सोती हूँ। ओके, मैं इसके सामने सोती हूँ, ये बहुत ब्यूटीफुल है। ओके, तो अभी मैं दिखाने वाली जो छोटा सा है, जो इसका नाम है चिंटू पिंटू। ये बहुत छोटा सा है, ये देखो, इसका 2 हैंड है, 2 आइज है, 1 नोज है, तो प्यारा है। तो अरे बहुत क्यूट शॉर्ट में है, और इसका टी शर्ट कलर है पिंक कलर का, और कुछ ब्लैक का पैंट है। ओके, ये बहुत कलरफुल है, और इसका ग्रीन चना ग्रीन स्किन है। ओके, तो फ्रेंड्स, मैं आपको ढेर सारा टॉय दिखा दिया, तो नेक्स्ट डे मैं आपको ढेर सारा टॉय दिखाऊंगी। ओके, तो मैं आपको एक क्वेश्चन देती हूँ, मैंने कितना सारा टॉय दिखाया तो ये कमेंट पर लिख देना ज़रूर। तो मैं और एक चीज़ बताती हूँ, लाइक शेयर कमेंट और घंटी भी बजा देना, ठीक है। तो नेक्स्ट टाइम आपको बाय बाय।